साइड पे हो जाएंगे, कोई नहीं तू बना, वो बहुत दूर है। यही निकलो यार, यही निकलो वीडियो बना ना यार, तू वीडियो बना यार, दूर है, बहुत दूर है। मैंने कहा आवाज किस चीज की आ रही है। ना ना उन्होंने बंदे को बुला रहे हैं। हेलो ओए ग्लेशियर, यार पर आओ, किधर जा रहे हैं यार, आप ही निकलिए यार आप में चले जाएंगे यार, घर से भी इधर गड्डी है। मैं भी कहूँ आवाज किस चीज की आ रही है। उन्होंने कुर्सियां इकट्ठा कर दिया, देखे नहीं, इन्हें दूर तक नहीं आता है। नहीं यार वेख ना, नहीं आता, मानना मेरी है। बना रहे हाँ। उधर जाने, इधर आ जा, निकलो यार निकलो, आगे स्पीड जा रहा है। आ जा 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 जा, साइड हो जाओ यार, साइड हो जाओ। सच बताता हूँ, इतना तेज हवा आएगा ना इधर, सोचोगे आप भाग जाओ इधर से। क्यों नहीं भागते हो? गाड़ी में बैठो ना, मैं फिर गाड़ी में तू बना बना वीडियो बना। कितनी स्पीड जा रही है भाई, ये सारी बर्फ है। हाँ हवा बहुत तेज है। अच्छा बना रहे हैं ना, हाँ छड़ी ना, वो पीछे चला जा, पीछे दीवार ना संजी आया। इधर आ जा यार, इधर आ जा। ये सफेद ज्वारा है ना, नेला आया कगना दे भैया बस। ओह माय गॉड, डॉगिंग का ओ चाट से लवा ये चाट काफी दे हिंस चाट यो, इसको पता है कितने अला मारू वाला बस अंदर, ये सारा बर्फ है, खतरनाक जेट का बोल भी अंदर आ जा। और चाट वो तो नोला खीरते हुए ये सारा बर्फ है। बंद करो Jag kan där så kört ta tapp till det så det kommer att det på tanken så kör lars då kan. Det kör bara på den på passarin. Jag har det var rara. शुक्र है यार, आप आ गए, बर्फ ही बर्फ है। आगे बर्फ ही है।